एक दिन खुश किसान शहर से नारियल का पौधा लाता है। उसका दोस्त बंदर नदी से खुशी खुशी पानी भरकर लाता है। किसान गड्ढा खोदकर प्यार से पौधा लगाता है और ढेर सारा पानी डालता है। कुछ दिनों में पेड़ बड़ा हो जाता है और उस पर ढेर सारे नारियल लगते हैं। किसान और बंदर खुशी से झूमते हैं और पटरी पर बैठकर नारियल का जूस मजे से पीते हैं। तभी अचानक गुस्से वाला भालू आता है और नारियल का पेड़ उखाड़कर तोड़ देता है। किसान हैरान और दुखी होकर रोने लगता है, क्योंकि तुमने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।